हेलो गाइस, मैं हूं चंपा सिंघा। आप लोग देख रहे हैं पेट्स लवर विद चंपा सिंघा यूट्यूब चैनल। तो आज एक छोटा सा वीडियो है। देखिए, ये बर्ड जो है अभी न्यू ब्रीड है इसका। अभी भी पहला बार ब्रीड कर रहा है। मेरे ही पास, मेरे ही घर के चीक्स है ये बड़े होकर ब्रीड कर रहा है। इसमें 6-7 अंडे दिए थे, 2 बेबीज निकल गया। तीसरा बेबी जो निकला है उसमें से देखिए वो सही से निकल नहीं पा रहा। उसके पूरे बॉडी में अंडे का छिलका जो है ये अटका हुआ है। तो जब आप लोग ऐसा थोड़ा थोड़ा करके मक्खी चेक करते रहे, नहीं तो ये बच्चे मरने की डर है। मैं अभी आप लोगों को दिखा रही हूँ। ये बच्चे जो है इसको हम हाथ से ही निकाल के साफ कर देंगे। तो ऐसे अगर बच्चा नहीं निकल पाए तो इसको आप ही को निकाल के बच्चे को निकालना पड़ेगा। तो मैं अकेली वीडियो बना रही हूँ, इसलिए ये संभव नहीं हो रहा पूरा दिखाना। इसको मैं साफ़ करके मट्टी में रख दूँगी। तो ये छोटा सा वीडियो था, इसलिए मट्टी देखना चाहिए, मट्टी चेक करना चाहिए, तभी बच्चे बचेंगे, नहीं तो बच्चे मरते रहेंगे। तो अगर वीडियो अच्छी लगे तो लाइक शेयर कमेंट करें, वीडियो को शेयर करें। जो लोग पहले चैनल से जुड़े हुए हैं चैनल को सब्सक्राइब कर लें, और जो लोग पहले से जुड़े हुए हैं उनको बहुत बहुत धन्यवाद। थैंक यू गाइस।